हम लोग मुंबई के क्षेत्र में ठाणे डिस्ट्रिक्ट में डोम एक कनेक्शन है त्याला 3-3 ओलं मारता भाड्याने पाणी देतात। इस वक्त हम लोग मुंबई के बांद्रा ईस्ट में हैं। स्कूल के छात्रों के लिए फाइट बैक एसोसिएशन ने तो पहल की है, लेकिन सरकारी अधिकारी कब पहल करेंगे? उसकी तकलीफ होती, सांस लेने को नहीं होता। आवाज आपकी। नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आपका आवाज़ आपकी में। इस समय हम जोगेश्वरी इलाके में खड़े हैं, जहां पर 3 तलाक मसले को लेकर हस्तक्षेप किए जाने पर केंद्र सरकार के विरोध में यहां पर बड़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग मौजूद हैं। वो ये चाहते हैं कि जिस तरीके से समाज में बदलाव के लिए यहां पर मांग की जा रही है कई लोगों की तरफ से, लेकिन उनका कहना है कि उनके समाज में जिस तरीके की चीज़ें चल रही हैं उसमें उन्हें कोई बदलाव नहीं चाहिए। अपने कैमरामैन हम प्रकाश जी से अनुरोध करेंगे कि एक बार यहाँ पर मौजूद लोगों को यहाँ पर दिखाएं कि किस तरीके से बड़ी संख्या में यहाँ पर महिलाओं के साथ साथ जो हैं जेंट्स भी मौजूद हैं, और वो अपने जिस तरीके की उनकी समाज में जो सारी चीज़ें चल रही हैं वो उसमें किसी तरह का बदलाव नहीं चाहते हैं, ऐसी मांग वो कर रहे हैं। जहाँ पर केंद्र सरकार ने 3 तलाक मसले पर हस्तक्षेप किया है, उसके विरोध में भी यहाँ पर लोग इसका प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इस तरीके की चीज़ें वो अपने समाज में होने नहीं देंगे, उन्हें वो जिस हाल में है उन्हें उस हाल में छोड़ दिया जाए। सबसे पहले आपसे शुरुआत करेंगे कि किस तरीके से आप लोग आज यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, क्या चाहते हैं आप सरकार से? हम सरकार से सिर्फ ये चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ने जो हमको हक दिया है उसको हमसे ना छीने। हमारा जो शरीयत का कानून है, जिस तरह से हम अमल करते हैं उस पर अमल करें। हमें यूनिफॉर्म सिविल कोड की कोई ज़रूरत नहीं है। जी बिल्कुल। इनका कहना है कि इनके तरफ से जो चीज़ें हैं उसे उसी तरीके से लागू रहने देना चाहिए, उसमें किसी तरीके के हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से यहाँ पर कई मुस्लिम समुदाय द्वारा जो महिलाएं हैं उनके द्वारा ये मांग की गई थी कि 3 तलाक का जो मामला है वो जिस तरीके से जेंट्स के ऊपर लागू है उसी तरीके से महिलाओं पर भी लागू हो, लेकिन उसके विरोध में आज आप लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। शरीयत ने मुसलमान ख्वातीनों को इजाज़त दे रखी कि अगर शौहर उसके मिकदार का नहीं है तो खुला लेने की पूरी आज़ादी है। शरिया कोर्ट से काजी है जो उनको पूरा अधिकार देती है। जिस तरह मर्द को अधिकार है कि अगर मर्द औरत के व्यवहार नहीं जमते हैं तो वो बैठकर इत्तेफाक तौर से तलाक ले सकते हैं, और इसके साथ साथ औरत को अगर मर्द ज़्यादती कर रहा है, औरत को नहीं रहना है, तो वो कानून में काजी के पास जाके अपना अधिकार खुले का है उससे खुला मांग सकती है। जिस तरीके से कहा जाता है कि समानता बहुत ज़रूरी है, इस तरीके की मांग की गई है, लेकिन क्या पहले से ये चीज़ें हैं या अब जिस तरीके से लागू करने की मांग की जा रही है वैसी चीज़ें हैं उसमें लागू हैं अभी तक? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को रहमत फरमाया है, बेटियों को रहमत फरमाया है। इस्लाम में जितना लेवल मुसलमान औरतों को है उससे ज़्यादा किसी मज़हब में नहीं है। समानता की बात आप कर रहे हैं, हिंदुस्तान की सरजमीन में 4,500 कम्युनिटीज़ है और 400 बोलियां बोली जाती है। जहां समानता की बात है, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं, तो क्या 400 बोली बोलने वाले मज़हब के लोग, अलग अलग व्यवहार खान पान वाले लोग, उनके शादी धर्म निकाह मौत के अलग अलग लोगों को क्या सरकार कॉमन सिविल कोड में बांध सकेगी? ये बहुत बड़ा सवाल है। जी बिल्कुल। शरीयत की अगर आप लोग बात करते हैं, क्या आप देश का कानून नहीं मानते? देश का कानून हम मानते हैं। देश के कानून में 90% है ना ये यक्सा सिविल कोड है, कारोबार से लेके क्रिमिनल तक का, लेकिन 10% जो रिलीजन्स पे है वही राइट्स अब उसके अंदर डालने की कोशिश कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से औरतों का जो मामला था वो सुधरा है। आज इंडिया में इस्लाम आने की वजह से सती का कानून बदला है, सती जलाई जाती थी औरतों की, तो ये किसकी देन है? इस्लाम की देन है। और इस्लाम के आने से ना लोगों की इंसानियत का भला हुआ है। आप उसको रद्दोफेल करेंगे तो दूसरे इस्लाम के कानून रद्दो बदल नहीं होते। दूसरे मज़हब में होते होंगे कि वक्त की नज़ाकत प्रेशर से या किसी तरीके से, लेकिन इस्लाम में कोई रद्दबल नहीं होता, क्योंकि इस्लाम अपनी जगह पूरी तरह मुकम्मल है। उसको कोई कम नहीं कर सकता, नहीं ज़्यादा कर सकता। अगर इसको कम और ज़्यादा किया तो हम अपने ईमान से खारिज हो जाएंगे। यही हमारा जज्बा है। हमको बिल्कुल है। यहाँ पर इनका कहना है कि जिस तरीके से शरीयत की बात करते हैं ये, उस तरीके से कानून जो हस्तक्षेप कर रहा है, वो चाहते हैं कि जिस तरीके के आरक्षण जो और समुदाय की महिलाओं को दिया गया है उसी तरीके से मुस्लिम जो समुदाय की महिलाएं हैं उनके लिए भी किया जाए। और जिस तरीके से आपसे जानेंगे, यहाँ पर महिलाएं भी बड़ी संख्या में हमारे साथ में हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि क्या है आप क्या कहना चाहती हैं कि जिस तरीके से शरीयत की बात की जाती है या जो अदर कानून जो है यहाँ पे देश में है उसके ऊपर जो चीज़ें चल रही हैं वो क्या कर रहे हैं? हमारी शरीयत में जो मुकर्रर किया गया है हम अपनी शरीयत से राज़ी है। इस्लाम ने जो कानून बनाए हैं हम उस कानून से राज़ी है, क्योंकि अगर हम अपनी शरीयत की किसी छोटी सी भी बात
इनकार करते हैं तो हम इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। और तब अगर हुकूमत को मुसलमान औरतों से इतनी ही हमदर्दी है तो जाकर पहले अहमदाबाद गुजरात वगैरह में जो फसाद हुए हैं, आज जितने भी मासूम बच्चे और मुसलमान औरतें हैं जिनकी इज्जत को तार तार किया गया, तो जाकर पहले उन औरतों के साथ उन औरतों को इंसाफ दिलाए, उनके साथ हमदर्दी का मामला करें, फिर आकर यहाँ पर बात करें और हमारी शरीयत में दखल अंदाजी करें। बिल्कुल, जिस तरीके से इनका कहना है कि कानून में बदलाव हो, लेकिन उस तरीके से जिस तरीके से और सब देशों में या मोहल्लों में इस तरीके की चीजें होती हैं, महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार होते हैं उसके ऊपर भी जो है लोगों का ध्यान जाना चाहिए, उनके लिए भी कानून बनना चाहिए। आपसे जानेंगे क्या कहना चाहती हैं। शरीयत की बात की जा रही है, आप लोगों के मुस्लिम समुदाय की ओर से ही महिलाओं की तरफ से मांग की गई थी कि जिस तरीके से एक जेंट्स जो है उसे जो हक है वो ऐसा महिलाओं को भी हक होना चाहिए। हमारे इस्लाम में महिलाओं को भी हक है, अगर वो अपने शोहर के साथ नहीं रहना चाहती है तो उसके लिए भी उसको हक दिया गया है, वो खुला ले सकती है। इसके लिए जो औरतें कानून के खिलाफ गई है हमारे मज़हब के, उनको इस शरीयत के बारे में पता नहीं था, इसलिए वो वहाँ पर गई। उन्होंने जो गलती की है वो हम नहीं करना चाहते हैं। अगर हम हमारे मज़हब के हमारी शरीयत के खिलाफ जाते हैं तो हम इस्लाम से खारिज हो जाते हैं और हम ये नहीं चाहेंगे। बिल्कुल इनका कहना है कि राजनीति खेली जा रही है महिलाओं का मुद्दा उठाकर। आपसे जानेंगे क्या कहना चाहती हैं आप, किस तरीके से जो मुस्लिम समुदाय की महिलाओं के अधिकार की अगर हम कहें बात कर रहे हैं तो क्या वाकई में इस तरीके की चीज़ें होती हैं? हम हमारे इस्लाम से खुश हैं और हम लोग ये कहना चाहते हैं सिर्फ हमारे इस्लाम के मुसलमान औरतों पे जुल्म नहीं किया जाए। अगर ये घूंघट और पर्दा बुरखे का सवाल है तो ये और कास्ट की औरतों को भी लाजमी होना चाहिए, उनको भी देखना चाहिए। वो घूंघट डाले रहते हैं और पर्दा करे रहते हैं, तो अगर सरकार को हमसे तकलीफ है तो हमको हमारी जगह छोड़ दीजिए, हम खुश हैं। और कास्ट के लोगों को देखिए जो घूंघट डाले रहते हैं, साड़ियाँ पहनते हैं या ओढ़नी घूंघट डाल के मुंह छुपाए रहते हैं अपने घर वालों से, आस पड़ोस के लोगों से, उन पे मेहरबानी की जाए कि उनका घूंघट हटा दे। बिल्कुल, आप क्या कहना चाहती हैं? जिस तरीके से आप लोग आज यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं तो क्या चाहते हैं आपकी सरकार हो या जिस तरीके से यहाँ पे जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है क्यों किया जा रहा है? मेरा ये कहना है कि इस्लाम ने जितना फ्रीडम औरतों को दिया है उतना शायद ही कहीं और मिला हो, तो हमको जितना फ्रीडम इस्लाम से मिला है हम उसी में खुश हैं। हमें कानून की तरफ से कोई फ्रीडम नहीं चाहिए, हम अपनी शरीयत से बहुत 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 ज़्यादा खुश हैं। जिस तरीके से बड़ी संख्या में आप देख सकते हैं महिलाएं जो हैं शरीयत के नाम पर इकट्ठा हुए हैं, उन्हें शरीयत में किसी तरह का बदलाव नहीं चाहिए। वो चाहते हैं कि जिस तरीके से सरकार इसमें हस्तक्षेप कर रहा है वो इससे दूर रहे, वरना वो यहाँ पर बड़ी संख्या में इकट्ठा होकर आंदोलन भी कर सकते हैं। ऐसी कई चीजें हैं जो वो करना चाहते हैं और सरकार तक अपनी बात पहुँचाना चाहती है। क्या कहना चाहती हैं आप? देखिए, हम अपने इस्लाम से बहुत खुश है क्योंकि इस्लाम ने जितनी फ्रीडम दी है उतनी शायद ही किसी में को मिली हो। तो हमको इस्लाम ने बहुत फ्रीडम दी है, हम अपने हर कानून से, हर इस्लाम के कानून से खुश है और हम अपने शरीयत में किसी की भी मदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। बिल्कुल, यहाँ पर उनका कहना है कि वो किसी तरीके की हस्तक्षेप को जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो यहाँ पर चाहते हैं कि लोग उनसे दूर रहें, उनके जो समाज में जो सारी चीज़ें चल रही हैं वो उसी तरह से बरकरार रहे, उसमें किसी तरह की बदलाव वो नहीं चाहते हैं। शरीयत में यहाँ पर महिलाएं कोई भी रोक टोक नहीं चाहती हैं। यहाँ पर रुकते हैं हम एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं। कि हम ये जानते हैं जो मुसलमान है, जो कलमा ला इलाहा पढ़ता है, वो सरकार का इनकार कर ही नहीं सकता है। जी जी सर, हम अपने घर, अपने बारे में, अपने माँ बाप के बारे में सुन सकते हैं, पर हमारे आका के बारे में, हमारे रसूल के बारे में उनका कानून कोई चेंज करेगा ये हम कभी भी गवारा नहीं कर सकते। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। महिलाओं से हम जानेंगे 3 तलाक पर उनकी क्या विचार है। आपसे जानेंगे क्या क्या जो है लिखा गया है, जिस तरीके से आप लोगों के ही समुदाय से काफ़ी लोग हैं, महिलाएं हैं जो मांग कर रही हैं कि इसमें बदलाव होना चाहिए। 3 तलाक का जो मुद्दा उठाया जा रहा है, आप लोग क्या चाहते हैं कि उसमें बदलाव हो या नहीं हो? जी देखिए, ये इंडिया है, इंडिया में जो है हिंदू मुस्लिम काफ़ी सालों से साथ में रहते आए हैं। और जहाँ तक मुसलमानों का सवाल है तो हमारा आज का कानून नहीं है, पिछले 1400 साल से जब से इस्लाम आया है हमने इस्लाम को फॉलो किया है। जो रूल्स हमारे जो नबी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने जो रूल्स बनाए हैं हम उसको फॉलो करते हैं और उसमें हम थोड़ा भी फेरबदल नहीं कर सकते, हम खुद चाहे भी तो नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे मुसलमानों के बहुत अच्छे रूल्स बने हुए जिससे हमारा खुद का फ़ायदा है। ठीक है, उसके बाद जो भी हुआ है, कुछ औरतों ने आवाज़ उठाई है तो सरकार ने उनका मतलब उनके लिए बोला कि ये रूल्स डाले जाए
जो इस्लामिक जो रूल्स है उसमें चेंजेस करें तो ये होगा ये कि इसमें बहुत नुकसानात हमारे होंगे। हम लोग हमारे रूल से बहुत सेटिस्फाई है। एक पीसफुल रिक्वेस्ट है कि जो रूल्स चल रहे हैं उसको चलने दें, कोई भी इंटरफेरेंस ना की जाए। ये हमारी पूरी मुसलमान बहनों की तरफ से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि इन सारे कानूनों में ना बदलाव लाया जाए। हम खुश हैं हमारे रूल से। जिस तरीके से अगर हाजी अली की अगर हम बात करें, वहाँ दरगाह पर जो है महिलाओं को जो है पाबंदी थी कि वो वहाँ तक जा नहीं सकती हैं, लेकिन कुछ लोगों के बाद में यह कोर्ट ने ये कहा गया है कि महिलाएं भी अब वहाँ पर जा सकती हैं। तो क्या इस फैसले से आप लोग खुश हैं? हमारा जो हम इस्लाम में जो हम पैदा हम मुसलमान होने के नाते जो हम इस्लाम को मानते हैं, तो इस्लाम के जो कानून है उसको भी हम मरते तक हम उसी को मानेंगे। हम कानून में रद्दोबदल नहीं चाहते। हमारा जो कानून बना है, आज तक किसी भी मुस्लिम ने कभी भी कोई ऐसा अपील किया है या कोई दरख्वास्त कि हम अपने कानून में इस्लाम में रद्दोबदल चाहते हैं। तो इसलिए हम कोई भी हम नहीं चाहते ही नहीं कि हमारे इस्लाम में रद्दोबदल हो, और ना हम लोग किसी मतलब इससे हम कोई नाखुश हैं, क्योंकि आज तक कभी ये इस्लाम के मसले मसाइल पे कोई ऐसा कभी किसी ने कोई ऑब्जेक्शन उठाया ही नहीं। जिस तरीके से अगर 3 तलाक की अगर जो बात हो रही है, तो क्या आप लोग, जिस तरीके से बोला जाता है कि महिलाओं पे अत्याचार होते हैं, उसके काफ़ी चीज़ें ऐसी आई हैं उभर के कि वहाँ पर उनके ऊपर अत्याचार हो रहा है, तो क्या आप लोग ये चाहते हैं कि इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो सच हैं या गलत हैं? आपको तो ये बता दूं मैं कि ये इस्लाम ही एक ऐसा कानून है जिसमें 3 तलाक ऐसे एक साथ ही हम नहीं दे सकते। उसमें भी 1 तलाक के बाद में भी बहुत वक्फा रहता है कि आपस में दोनों भी जो हस्बैंड वाइफ है वो आपस में सुलह कर लें। उसके बाद में भी इसमें 3 महीने का मेरे ख्याल से वक्फा रहता है। तो उसमें ऐसा है ही नहीं कि 3 तलाक में वो तीन बार कहने से तलाक हो जाए, तो ये है ही नहीं। इसमें ऐसा इस्लाम में तरीका बता कि अगर दोनों चाहते हैं तो वापस से वो अपनी ज़िंदगी खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो 3 तलाक से तलाक मुमकिन ही नहीं है, और ना हम ये कानून को मानेंगे। अगर ऐसा हो गया ना तो रोज़ मतलब लोग है ना ज़्यादा से ज़्यादा तलाकी होते रहेंगे। फिर हम ये कानून को मानेंगे नहीं, ये बहुत गलत कानून है। ऐसा रहेगा तो मेरे ख्याल से गुस्से में हर कोई तलाकी देता रहेगा। क्या गुस्से में हर कोई तलाकी देता रहेगा, ऐसा सवाल यहाँ पर महिलाओं ने उठाया है। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि 3 तलाक का मुद्दा काफ़ी बड़े पैमाने पे उठाया जा रहा है, कहा जा रहा है कि इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं, तो क्या चाहते हैं, इसमें बदलाव हो या नहीं हो? इसमें बदलाव हो ही नहीं सकता, इसलिए कि जो इस्लामी कानून है वो 100% हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और अगर ये 100 में 1% अगर कहीं होता है किसी की एक की गलती से, तो इसको पूरी पॉपुलेशन के लिए, पूरी मुस्लिम कम्युनिटी के लिए हम यूज़ नहीं कर सकते। 1 केस होता है, स्पेशल केस होता है, और सबके लिए हम यूज़ नहीं कर सकते। हमारा जो इस्लामी कानून है वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इससे पहले जो इस्लाम से पहले जो अत्याचार औरतों पे, लेडीज़ पे था, बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, लेकिन हमारे इस्लाम ने, हमारे नबी ने लड़कियों को, औरतों को, माँ बहनों को जो इज़्ज़त बख्शी है। दुनिया का कोई रूल, कोई रेगुलेशन ऐसा नहीं है जिसने इज़्ज़त हमारे को इतनी दी है। और छोटी छोटी बात को इतनी तरह से मीडिया में धूम मचा के हम अपना वो करके कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे जो रूल है, हमारे जो रेगुलेशन है, जो इस्लामी क़वानीन है, वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत फ़ायदेमंद है। और हमारे 1% तलाक होती है, 99% हमारे जो लोग हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल है। जी बिल्कुल, यहाँ पे उनका कहना है कि 3 तलाक की कोई बात ही नहीं होती है। वो अपने धर्म में और अपने लोगों के साथ में इतने खुश होते हैं कि उन्हें तलाक की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से शरीयत की बात की जा रही है, तो क्या है ये? हम असल में ये कहना चाहेंगे कि हिंदुस्तान में हम सब मिलजुल कर रहते हैं। अब तक के हिंदुस्तान में बहुत अच्छी तरीके से सब रहा है, पर यह कहना चाहेंगे कि किसी के मज़हब में इतना इंटरफेयर भी हम कबूल नहीं कर सकते। कि हम ये जानते हैं जो मुसलमान है, जो कलमा ला इलाहा पढ़ता है, वो सरकार का इनकार कर ही नहीं सकता है। जी। हम अपने बारे में, अपने माँ बाप के बारे में सुन सकते हैं, पर हमारे आका के बारे में, हमारे रसूल के बारे में, उनका कानून कोई चेंज करेगा ये हम कभी भी गवारा नहीं कर सकते। जो ये गवारा करता है, हम ये समझते हैं वो मुसलमान ही नहीं है। तो हमारे कानून में कोई भी बदलाव हम कभी भी नहीं चाहते कि लोगों में बहुत ज़्यादा। बिल्कुल, आप लोग इतनी तादाद में यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, तो क्या आप देश का कानून नहीं मानते? देश का कानून एक अपनी जगह पर है, उसकी इज्जत हम बराबर करते हैं। मैंने पहले क्या कहा, सुनिए, मैं ये कहना चाहती हूँ कि हर एक मजहब का एक रूल होता है, हर मानने वाला अपने मजहब के रूल के साथ चलता है।
तो मुसलमानों का जो रूल है, जो हमारे नबी ने कर दिया, वो पत्थर की लकीर, सूरज इधर से उधर निकल सकता है, पर कानून में तब्दीली जरा भी नहीं आ सकती है। जी बिल्कुल है। यहाँ पर एक महिला भी हमसे कुछ कहना चाहती है, हम उनसे जानेंगे क्या कहना चाहती हैं। आपने अभी सवाल किया कि हम देश के कानून को नहीं मानते क्या? मुस्लिम पर्सनल लॉ देश का ही कानून है ना, हम देश से बाहर नहीं है, देश का ही कानून है। मुस्लिम पर्सनल लॉ और हिंदू पर्सनल लॉ दोनों एक कानून है। हिंदू अपने लॉ को फॉलो करते और मुसलमान अपने लॉ को फॉलो करते। ये कहाँ से देश के बाहर का कानून नहीं हुआ? हमारा मुस्लिम पर्सनल लॉ बना हुआ है, हम देश के बाहर का कानून नहीं माने, इंडिया का ही कानून, हिंदुस्तान के संविधान में ये कानून है। हम अपने कानून को फॉलो कर रहे हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ मुसलमान को रिस्पेक्ट नहीं दिया, मुसलमान तमाम दुनिया की औरतों को, सबको उन्होंने रिस्पेक्ट दिया। तमाम दुनिया की औरतों को उन्हीं की वजह से इज्जत मिली है। साथ में बैठने का, साथ में खड़े होने का, बोलने का, सब कुछ उन्हीं के जरिए हमको नसीब हुआ। तमाम लोगों को उन्हीं के जरिए नसीब हुआ है। मैं तमाम मुसलमान औरतों को सलाम करती हूँ, उनकी मोहब्बत को, अपने रसूल से जो उन्होंने मोहब्बत दी उसको सलाम है कि उन्होंने अपना घर बार बच्चे सब छोड़ के आए यहाँ पर। आज दोपहर से वो लोग यहाँ पर लगी हुई हैं। ये उनके आका की मोहब्बत है, जो लोग यहाँ पर सब खड़ी हुई हैं। और हम अपने कानून में एक रत्ती का भी बदलाव नहीं, एक सिंगल वर्ड्स का भी हम बदलाव नहीं कर सकते। सुनिए, हम मुसलमान बरेलवी हो सकते हैं, दहलवी हो सकते हैं, अहले हदीस हो सकते हैं, शिया हो सकते हैं, सुन्नी हो सकते हैं, लेकिन हिंदू मुसलमानी नहीं, इस्लाम में बदलाव तो सवाल है, लेकिन हम भी पूरे हिंदुस्तानी। सिर्फ जब बात हिंदुस्तानी की होगी, देशभक्ति की, तो सिर्फ हम हिंदुस्तानी हैं और हम कुछ भी नहीं हैं। यहाँ पर महिलाओं का कहना है कि वो संविधान को मानती हैं, उनकी इज्जत करती हैं, लेकिन जो उनके शरीयत में लिखा गया है वो उसमें थोड़ा भी बदलाव नहीं चाहती हैं। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। बहुत सिंपल मैं कहना चाहूँगी कि हम लोग कोई झगड़ा या कोई फसाद ये वो हम बिल्कुल नहीं चाहते। हम पीसफुली, हमारा जो इस्लाम है बहुत पीसफुल है और एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग पे चलता है। अगर इस्लाम में कोई रूल्स बनाए गए हैं तो ज़रूर उसका आगे चल के हमको कुछ फ़ायदा होता है। और ये इस्लाम का जो कानून है ये एक इंटरनेशनल लॉ है। आप जो मुस्लिम्स को सोच रहे हो, आप सिर्फ इंडिया के हद तक सोच रहे हो, लेकिन मुस्लिम सिर्फ इंडिया में नहीं, पूरे इंटरनेशनल लेवल पर आप देखे जाओ तो हर तरफ मुसलमान पाए जाएंगे। तो ये कैसे हो सकता है कि एक धर्म के एक पार्ट में रहने की सज़ा है क्या ये आप कानून बदला जाए इस तरह? आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। 3 तलाक का मुद्दा यहाँ पर बना हुआ है, हम लोगों से जुड़े हुए हैं। खास करके महिलाएं अपनी आवाज़ जो है सरकार तक हमारे चैनल के माध्यम से पहुँचाना चाहती हैं कि आखिर वो 3 तलाक का जो मुद्दा है वो किस में बदलाव चाहती हैं या नहीं चाहती हैं। आपसे जानेंगे क्या चाहती हैं आप कि इसमें बदलाव होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, जो हमारा इस्लाम का कानून है ये आज 1400 साल पहले बना हुआ है। जब से दुनिया कायम हुई शरीयत है, लेकिन लोग मानते नहीं थे। लेकिन हमारे हुजूर पाक के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाने के बाद में औरत को जो इज्जत मिली, दुनिया में कहीं वो इज्जत नहीं मिली। औरत का दर्जा बराबर का दर्जा उन्होंने दिए। और ये जो कानून है, हम किसी के मजहब में नहीं कहते कि तुम ये मत करो वो मत करो, तो किसी को हक नहीं है कि हमको बोले। हम जमहूरियत के मुल्क में रहते, हमको आज़ादी है कि हम जो करें। और जो 3 तलाक बोलते हैं, हमारे हुजूर पाक ने भी 3 तलाक मतलब जिनसे 1 तलाक दे के देखते हैं कि टाइम हुआ क्या नहीं हुआ, ये लोग आपस में मिल जाएंगे, इसका मतलब दूसरा तलाक, तीसरा तलाक। इतना अल्लाह ने हमारे को मौका दिया। हमारे हुजूर पाक की शरीयत में इतना कुछ है कि औरतों को इज्जत की निगाह से देखा जाने लगा है। तो हम नहीं चाहते कि हमारे इसमें कोई करे। और आज इतने लोग जमा होने का मतलब यही है कि हम किसी की बात बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। जो चीज़ें हमें, और हम हिंदुस्तानी है, हर कदम पे हम हमारे हिंदुस्तान के साथ रहेंगे, लेकिन हमारा मजहब हम अपनाएंगे और आपके मजहब की भी हम आप लोग इज्जत करते हैं। जी बिल्कुल, हर कोई एक दूसरे के मजहब का इज्जत करता है और इज्जत करते भी हैं और करना भी चाहते हैं। आपसे जानेंगे कि जिस तरीके से अगर 3 तलाक की अगर जो बातें की जा रही है, क्या कहीं राजनीति मोड़ तो नहीं आ रहा है यहाँ पर? देखिए, राजनीति होगी वो अपनी जगह पर है, उससे हम नहीं कुछ कह सकते, लेकिन हमारे घर के अंदर की बात अगर आई है, ये इस्लाम की बात है, तो बर्दाश्त नहीं कर सकते। और दूसरी बात ये बताएं कि हमारे नबी जो है, हम उनसे इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं? क्योंकि इसलिए मोहब्बत करते हैं क्योंकि स्वर्ग और नर्क तो आप लोग भी समझते हैं, मानते हैं ना कि स्वर्ग में जाते हैं या नर्क में जाते हैं। हमारे आका ने इस दुनिया में आकर से इस्लाम को इतनी ज़्यादा औरतों को इज्जत बख्शी है कि जन्नत जो है वो माँ के कदमों में दे दी है। तो हम औरतें सरकार से मोहब्बत क्यों नहीं कर सकते? हमारा हक बनता है और हम बेइंतहा हम उनसे मोहब्बत करते हैं। इसके लिए सरकार के कानून को हम बिल्कुल भी चेंज होने नहीं दे सकते।
कबूल नहीं किया जाएगा 3 तलाक। आपसे जानेंगे जिस तरीके से 3 तलाक का मुद्दा बड़ा बनता जा रहा है, जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने कहा है कि महिलाओं पर जो खासकर मुस्लिम जो महिलाएं हैं उन पर अत्याचार होता है, इन सब के पीछे तो क्या आप कहना चाहते हैं, क्या राजनीति है या इस तरीके से वोटिंग का जो मुद्दा बना हुआ है उसको खींचने की कोशिश की जा रही है? मेरे समझ से तो ये राजनीतिक है और ये वोटिंग का मसला है, इस वास्ते पब्लिक को घसीटने की कोशिश की जा रही है। मैं तो मोदी जी से गुजारिश करूंगा कि उनको कुर्सी मिली है तो देश का भला करें, मुसलमानों का भला ऊपर वाला कर रहा है और हम लोग खुद कर लेंगे। और हमारी औरतों में अल्लाह ने इतनी ताकत दी है कि वो सब बर्दाश्त करती हैं, लेकिन ये गलत बात वो भी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारे इस्लाम में कोई मदाखलत करे। तो मैं मोदी जी से हाथ जोड़ के कहता हूँ कि वो देश को चलाएं, देश को उठाएं। अगर हमारे मुसलमानों के बारे में सोचते हैं तो उन भी बहनों को सोचें जो आज गुजरात में हैं, कितने लोग बंद हैं, उनके लिए क्यों नहीं सोचते? आज उनको ये समझ में आ रहा है कि ये मुस्लिम बहनों के लिए किया जाए, मुस्लिम औरतों के लिए किया जाए। नहीं, मुस्लिम औरतों का अल्लाह देखने वाला है, उनकी शरीयत देखेगी। मैं मोदी जी से यही हुकूमत से गुजारिश करूंगा कि वो हुकूमत को अच्छी तरीके से चलाएं, मुसलमानों के मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड में मदाखलत ना करें, वही बेहतर होगा। आपसे जानेंगे कि जिस तरीके से इन्होंने कहा कि राजनीति जो है छेड़ दी गई है 3 तलाक का मुद्दा उठाकर, तो क्या कहना चाहते हैं आप इस पे? देखिए, इसमें राजनीति तो है ही, क्योंकि आप अभी देख रही कि हाल ही में सारे जो चुनाव होने वाले हैं या हुए हैं, उसमें महाराष्ट्र सरकार ने या भारत सरकार ने ये निर्णय लिया है कि औरतों को बहकाने का काम इस्लाम के नाम पर जो सरकार ने किया है ये उन्हें नहीं करना चाहिए। मुस्लिम औरतों पे जो 3 तलाक का मसले को लेकर जो उन्होंने एक विवाद छेड़ा है, तो ये उनके सामने है। जैसे कि आपने हमारी सारी माँ बहनों से एक बार आपने पूछा कि 3 तलाक का मसले के बारे में, तो 3 तलाक का जो मसला वो इसी तरह नहीं हो जाता है। इसमें सरकार की एकदम साफ़ सुथरी छवि यही रही है कि वो सिर्फ मुसलमान की 3 तलाक पे अपनी राजनीति कर रही है और दूसरा कुछ नहीं। और रहा सवाल मुस्लिम लॉ का, तो मुस्लिम लॉ जो बना है हमारी सरकार ने जो फरमा दिए हैं, उसके खिलाफ कोई ना मेल फीमेल इसमें कोई ऐसा नहीं जो बदलाव चाहेगा, क्योंकि हम सभी लोग इससे खुश हैं। जी बिल्कुल, ये कोई आसान काम नहीं है कि तलाक हो जाएगा। आपसे जानेंगे, आप लॉ के स्टूडेंट भी हैं, आपने पढ़ाई किया हुआ है, तो जानेंगे कि क्या शहरियत में जो लिखी गई चीज़ें हैं आप लोगों के लिए और जो यहाँ का कानून है उसमें लिखे हुए कितने फेरबदल है उसमें, या कितना आगे पीछे है उसमें सारी चीज़ें? बिल्कुल आगे पीछे कुछ भी नहीं है जी, प्रॉपर है। हमारे शरीयत के मुताबिक हमारा कानून है जी। और आज से तकरीबन जब देश आज़ाद हुआ था, संविधान जब बना था, जब इसको इंक्लूड किया गया था हमारे संविधान में, और उस वक्त से लेकर अब तक ये कानून चला आ रहा है। पता नहीं किसको अब वो ख्वाब गफलत से जागे हैं कि इसको हमको अलहदा करना है या कॉमन सिविल कोड लगाना है। क्या उन्होंने इसका सर्वे करा के तमाम मुसलमान औरतों से पूछा कि आप लोग इस पे एग्री करते हो? इनको अब कैसे होश आया कि ये कॉमन सिविल कोड लगना चाहिए, जबकि मुसलमान इसके खिलाफ है। अगर 3 औरतों के बोलने पे उन लोग कानून बना रहे हैं तो ये हैरत की बात है। जहाँ जहाँ इनकी हुकूमत आई है उन्होंने वहाँ नरेंद्र मोदी जी, मैं हाथ जोड़ के नहीं हाथ खोल के उनसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप है ना कानून इस तरीके से हमारे कानून में इंटरप्ट मत करो, मुदाखलत मत करो, दखल अंदाजी मत करो। इस तरीके से कहा जा रहा है कि धर्म के नाम पर जो है राजनीति हो रही है, लोगों के साथ खेल खेला जा रहा है। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से इन्होंने कहा कि फेरबदल नहीं है उसमें, जिस तरीके की कानून जो है यहाँ का संविधान है उसी तरीके से आपके शहरियत में भी लिखा गया है। जी हाँ, बहुत सिंपल मैं कहना चाहूँगी कि हम लोग कोई झगड़ा या कोई फसाद ये वो हम बिल्कुल नहीं चाहते। हम पीसफुली, हमारा जो इस्लाम है बहुत पीसफुल है और एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग पे चलता है। अगर इस्लाम में कोई रूल्स बनाए गए हैं तो ज़रूर उसका आगे चल के हमको कुछ फ़ायदा होता है। और ये इस्लाम का जो कानून है ये एक इंटरनेशनल लॉ है। आप जो मुस्लिम्स को सोच रहे हो, आप सिर्फ इंडिया के हद तक सोच रहे हो, लेकिन मुस्लिम सिर्फ इंडिया में नहीं, पूरे इंटरनेशनल लेवल पर आप देखे जाओ तो हर तरफ मुसलमान पाए जाएंगे। तो ये कैसे हो सकता है कि एक धर्म के एक पार्ट में रहने की सज़ा है क्या ये आप कानून बदला जाए इस तरह? ये हमारी सज़ा आप दी जा रही है क्या हमको कि हम इंडिया में इसलिए आप हमारे जीने का हक हमसे छीनोगे? नहीं, ये ठीक नहीं है। मेरी रिक्वेस्ट है सबकी तरफ से कि प्लीज़ आप इंटरफेयर ना करें। ये घर का मामला है। मुस्लिम्स जो भी होता है आपस में जमातों में ये हो जाते हैं फैसले। ये बहुत बड़ा इशू नहीं लगता हमें, क्योंकि एक बार अगर ये बीज बो दिया जाएगा तो आगे ये बहुत
सभी के लिए इसका बहुत नुकसान होगा, इसलिए सिंपली ये इसमें ना बदल किया जाए और कोई भी इंटरफेरेंस ना करें। जी बिल्कुल, कोई भी जो है इंटरफेयर ना किया जाए, ऐसा यहाँ की महिलाओं का कहना है, क्योंकि वो 3 तलाक का जो मुद्दा है वो केवल मुद्दा बन के रह जाएगा। उनका ये कहना है, वो साफ तौर पे ये कह रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कि वो जो है देश को चलाएं, यहाँ की महिलाएं जो हैं वो अपना घर संभाल लेंगी। आपसे पूछना है मुझे कि जिस तरीके के शहरियत की बात की जा रही है, जो यहाँ का देश का कानून है, क्या दोनों में कुछ फ़र्क देखने मिलता है आपको, या जिस तरीके से कहा जा रहा है कि जो 3 तलाक का मुद्दा है उसमें महिलाओं को जो है काफ़ी घेरा जाता है, काफ़ी उनके ऊपर जो है अत्याचार किया जाता है, तो क्या ऐसी चीज़ें हैं इसमें? 3 तलाक का एक्चुअली 3 तलाक का मसला तो सिर्फ एक ज़रिया बनाया जा रहा है शरीयत में मुदाखलत के लिए। और जहाँ तक 3 तलाक की बात है, अगर शरीयत में ये कानून है तो ये औरतों के साथ नाइंसाफ़ी हो ही नहीं सकती, क्योंकि शरीयत ने जितना औरतों को महफूज किया है शायद कहीं किसी धर्म में नहीं किया गया है। शायद आपको पता नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले लड़कियों को ज़िंदा दफनाया जाता था। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो ये प्रथा ख़त्म हुई, इस पर रोक लगा दी गई। और सिर्फ बात 3 तलाक की ही नहीं है, जो शरीयत के कानून में या मुस्लिम पर्सनल लॉ, जो आयन ने हमको हक दिया, जो कॉन्स्टिट्यूशन ने हमको राइट्स दिया है, उसमें पूरी तरह से घुसने की कोशिश की जा रही है। तो हमारा कहना ये है कि भाई पहले आप देश चला ले अच्छे से, लेकिन जो वादे करके आए थे वो वादे आप पूरे नहीं कर सकते, तो पहले उस पर ध्यान दें, हमारी शरीयत में मुदाखलत की कोशिश ना करें। इस तरीके से कहा जा रहा है कि राजनीति हो रही है, लेकिन क्या वाकई में, छोटे से एक शब्द में आपसे जानना चाहेंगे कि शरीयत और जो कानून है देश का, उसमें क्या फ़र्क है? जो शरीयत ने हमको बताया है वो हमारे मुस्लिम पर्सनल लॉ में है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है, हमको उसको फॉलो करना है बस जी, और कुछ भी नहीं, हमको उसको फॉलो करना है। वही कानून जो है एज इट इज़ हमको कानून चाहिए, मुस्लिम पर्सनल लॉ, मुस्लिम पर्सनल लॉ। तो मुस्लिम पर्सनल लॉ जो है वो उसी तरीके से वो चाहती हैं, उसमें कोई भी फेरबदल की जो मांग जो की जा रही थी, वो चाहते हैं कि इसमें कोई फेरबदल ना हो। अगर ऐसा होता है तो देश के लिए शायद ये खतरनाक हो सकता है। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर अपनी टीम के साथ हम किसी और इलाके में मौजूद होंगे किसी और मुद्दे को लेकर। मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।